यार एंड लेवल बारिश हो रही है ओमान में, मतलब एक हफ्ता हो गया है। डेली बारिश बारिश बारिश, कम ही नहीं हो रही माशाल्लाह, इतनी हैवी बारिश हो रही है। अभी तो हुकूमत की तरफ से वार्निंग मैसेज आ गया, अभी आप देख सकते हैं ये स्क्रीन पे। समझ नहीं आ रही यार, अल्लाह खैर ही करे, अल्लाह करम करे, सब पे दुआ दुआ करना यार, सब परदेशियों के लिए और सब उमानियों के लिए, कि अल्लाह ताला सबको अपने लग हिफ्ज़-ओ गया भाई। ईमान में रखे। ठीक है जी। ज़िंदगी अल्लाह रही तो अल्लाह मिलते हैं अल्लाह इंशाल्लाह। टेक माशाल्लाह केयर, जी बाय ना। बाय।